ମାଲକାନଗିରି ଜିଲ୍ଲାର ଚିତ୍ରକୋଣ୍ଡା ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀ ଦିନେ ଲାଲଗଡ଼ ଭାବେ ପରିଚିତ ଥିଲା। ଦୀର୍ଘ ଦଶନ୍ଧି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନିର୍ବାଚନ କ'ଣ ଏଠାକାର ଲୋକେ ପ୍ରାୟତଃ ଜାଣିନଥିଲେ। ସୁରକ୍ଷାକର୍ମୀ ଆଉ ନିରୀହ ଲୋକଙ୍କୁ କିଭଳି ଟାର୍ଗେଟ୍ କରାଯିବ ସବୁ ହିସାବ ନିକାଶ କରାଯାଇଥାଏ। ମତ ସାବ୍ୟସ୍ତ କଲେ ମୃତ୍ୟୁର ଭୟ ରହୁଥିଲା। ଏବେ କିନ୍ତୁ ସମୟ ବଦଳି ଯାଇଛି। ନିର୍ବାଚନ ଲଢ଼ିବାକୁ ତିନି ପ୍ରମୁଖ ଦଳ ବିଜେଡି, ବିଜେପି ଏବଂ କଂଗ୍ରେସ ତୟାର। ତିନି ଦଳ ଏହି ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀରେ ବିଜୟର ସ୍ୱାଦ ଚାଖିସାରିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଏଥର ନିଜ ଆସନକୁ ହାତେଇବା ପାଇଁ ଜୋରସୋରରେ ଫାଇଟ୍ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିବ। ମାଲକାନ ଜିଲ୍ଲାର ଚିତ୍ରକୋଣ୍ଡା ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀ ଦିନେ ଲାଲଗଡ଼ ଭାବେ ପରିଚିତ ଥିଲା। ଏହି ଅଞ୍ଚଳ ସ୍ୱାଭିମାନ ଅଞ୍ଚଳରେ ନିଜର ଆଡ୍ରାସ୍ଥଳୀ କରିଥିଲେ ମାଓବାଦୀ। ଆଉ ଏଠି ପୋଲିସ ଆଉ ନିରୀହ ଲୋକଙ୍କୁ ଟାର୍ଗେଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ସବୁ ରଣନୀତି ଆପଣାଉଥିଲେ ମାଓବାଦୀ। ଆଉ ନିର୍ବାଚନ କହିବା ଗୋଟେ ବଡ଼ ଭୁଲ ହେବ ଏଠି। ଏହି ସମୟ ଆସିଲେ ମାଓବାଦୀମାନେ ରକ୍ତମୁଖ ହୋଇ ଉଠିଥିଲେ। ଯେଉଁ ଭୋଟର ମତ ସାବ୍ୟସ୍ତ କରିବେ ତାଙ୍କ ଆଙ୍ଗୁଠି କାଟିଦେବାକୁ ଧମକ ଦେଉଥିଲେ ମାଓବାଦୀ। ବଡ଼ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଥିଲା ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନକୁ ଏଠି ନିର୍ବାଚନ କରିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ କିନ୍ତୁ ସମୟ ବଦଳିଛି। ତିନି ପ୍ରମୁଖ ଦଳ ବିଜେଡି, ବିଜେପି, କଂଗ୍ରେସ ଦଳ ଏଠି ବିଜୟର ସ୍ୱାଦ ଚାଖିସାରିଛନ୍ତି। ଆଗକୁ ନିର୍ବାଚନ ପାଖେଇ ଆସୁଛି, ତେଣୁ ଜୋରସୋରରେ ଲାଗି ପଡ଼ିଛନ୍ତି ତିନି ପ୍ରମୁଖ ଦଳ। ତେବେ କେଉଁ ଦଳର କେତେ ପଲ୍ଲା ଭାରି ଆସନ୍ତୁ ଦେଖିବା। ଭୌଗୋଳିକ ଦୃଷ୍ଟିକୋଣରୁ ବହୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଚିତ୍ରକୋଣ୍ଡା ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀ, କାରଣ ଏହା ଆନ୍ଧ୍ର ସୀମାନ୍ତକୁ ଲାଗିଥିବା ବେଳେ ଗୋଟିଏ ପଟେ ବାଲିମେଳା ଜଳଭଣ୍ଡାର, ଅନ୍ୟପଟେ ସ୍ୱାଭିମାନ ଅଞ୍ଚଳ ଲାଗି ରହିଛି। 2000 ଯାଏ ଏଠାରେ କଂଗ୍ରେସ ଜନତା ଦଳ ମଧ୍ୟରେ ଟକ୍କର ହେଉଥିଲା। 2000 ପରଠାରୁ ବିଜେଡି କଂଗ୍ରେସ ଲଢ଼େଇ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ମଝିରେ 2004 ବାଜି ମାରି ନେଇଥିଲା ବିଜେପି। 2000 କଂଗ୍ରେସ ପ୍ରାର୍ଥୀ ମମତା ମାଢ଼ୀ ବିଜୟୀ ହୋଇଥିଲେ। 2004 ବିଜେପିର ପ୍ରହ୍ଲାଦ ଦୋରା ବିଜୟୀ ହୋଇଥିଲେ। 2009 ମଧ୍ୟ ଏହାକୁ କବ୍ଜା କରିଥିଲା କଂଗ୍ରେସ। ଏସବୁ ନିର୍ବାଚନ ଫଳାଫଳକୁ ଦେଖିଲେ ଜଣାପଡ଼ୁଛି ଚିତ୍ରକୋଣ୍ଡା ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀ ଏକଦା କଂଗ୍ରେସର ଗଡ଼ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ କଂଗ୍ରେସ ଗଡ଼କୁ ଅକ୍ତିଆର କରିବାରେ ସଫଳ ହୋଇଛି ବିଜେଡି। ଗତ 2014 ଏବଂ 2019 ନିର୍ବାଚନରେ ଚିତ୍ରକୋଣ୍ଡା ଆସନ ନିଜ ଦଖଲକୁ ନେଇଛି ବିଜେଡି। ଆମେ ମାଲକାନଗିରିର ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ଆମେ ଏକଜୁଟ ରହିଛୁ, ଯାହା ପ୍ରତିଫଳରେ ହେଇଛି ଯେ ପଞ୍ଚାୟତ ଇଲେକ୍ସନ୍ ଆମେ ଗ୍ରାସ ମୂଳର ସ୍ତରରେ କି ପ୍ରକାର ଆମେ କର୍ମୀ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ କର୍ମୀ ଲୋକଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଛୁ। ମାନ୍ୟବର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ଯାହା ବି ଯୋଜନା କହିଲେ ନ ସରେ କିନ୍ତୁ ଆମେ ସେ ବାର୍ତ୍ତା ପହଞ୍ଚେଇଛୁ ମାଲକାନଗିରି ଜିଲ୍ଲା ଅଣୁକୋଣରୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଚିନ୍ତା କରିବା କଥା ଯେ ଚିତ୍ରକୋଣ୍ଡା ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀରେ କଂଗ୍ରେସର ସ୍ଥିତି କ'ଣ। ଆଗରୁ ଆପଣ ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖିଥିବେ କଂଗ୍ରେସ ସେଠି ଅଳ୍ପକେ ହାରିଗଲା। ଅଳ୍ପକେ ହାରିବାର କାରଣ କ'ଣ? ଏ ପ୍ରଶାସନ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଯାଇକି ଲାଗିଗଲା ସେଠି, ଅଳ୍ପକେ ଆମେ ହାରିଗଲୁ। ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ତ ସେ ସ୍ଥିତି ହେବ ନାହିଁ। 2009 କଂଗ୍ରେସ ଏବଂ ବିଜେଡି ମଧ୍ୟରେ କଡ଼ା ଟକ୍କର ହୋଇଥିଲା। କଂଗ୍ରେସ ପ୍ରାର୍ଥୀ ମମତା ମାଢ଼ୀ ବିଜେଡି ପ୍ରାର୍ଥୀ ଡମ୍ବରୁ ସିସାଙ୍କୁ ମାତ୍ର 260 ଭୋଟରେ ହରାଇଥିଲେ। ମମତାଙ୍କୁ 22,822 ଖଣ୍ଡ ଭୋଟ ମିଳିଥିବା ବେଳେ ଡମ୍ବରଙ୍କୁ ମିଳିଥିଲା 22,562 ଭୋଟ। ସେହିପରି ବିଜେପି ପ୍ରାର୍ଥୀ ଶୁକ୍ରା ମୁଦୁଲିଙ୍କୁ 11,874 ଖଣ୍ଡ ଭୋଟ ମିଳିଥିଲା। 2014 ପ୍ରଥମ ଥର ଚିତ୍ରକୋଣ୍ଡା ଆସନ ଦଖଲ କରିଥିଲା ବିଜେଡି। କଂଗ୍ରେସ ପ୍ରାର୍ଥୀ ସୁନାଧର କାକରିଙ୍କୁ ବିପୁଳ ବ୍ୟବଧାନରେ ହରାଇଥିଲେ ଡମ୍ବରୁ ସିସା। ଡମ୍ବରଙ୍କୁ 48,000 ଭୋଟ ମିଳିଥିବା ବେଳେ ସୁନାଧର 23,270 ଭୋଟ ପାଇଥିଲେ। ଦୁଇ ପ୍ରାର୍ଥୀଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ 24,730 ଭୋଟ ବ୍ୟବଧାନ ଥିଲା। 2019 ଚିତ୍ରକୋଣ୍ଡା ଆସନରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା ଦାଦା ଝିଆରୀ ଲଢ଼େଇ। ବିଜେଡିରୁ ଛିଡ଼ା ହୋଇଥିଲେ ପୂର୍ଣ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ବାକା, କଂଗ୍ରେସରୁ ଲଢ଼ୁଥିଲେ ତାଙ୍କ ଝିଆରୀ ଲକ୍ଷ୍ମୀପ୍ରିୟା ନାୟକ। କଡ଼ା ମୁକାବିଲାରେ ଝିଆରୀକୁ ମାତ୍ର 2,554 ଭୋଟରେ ହରାଇଥିଲେ ଦାଦା ପୂର୍ଣ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର। ପୂର୍ଣ୍ଣଚନ୍ଦ୍ରଙ୍କୁ 41,192 ଭୋଟ ମିଳିଥିବା ବେଳେ ଲକ୍ଷ୍ମୀପ୍ରିୟାଙ୍କୁ ମିଳିଥିଲା 38,647 ଭୋଟ। ବିଜେପି ପ୍ରାର୍ଥୀ ପଦୁ ମାଝି 29,579 ଭୋଟ ପାଇ ତୃତୀୟ ସ୍ଥାନରେ ଥିଲେ। ଦିନେ ଲାଲଗଡ଼ ଭାବେ ପରିଚିତ ଥିଲା ମାଲକାନଗିରିର ଚିତ୍ରକୋଣ୍ଡା। ମାଓବାଦୀଙ୍କ ଇସାରା ବିନା ପତ୍ର ବି ହଲୁନଥିଲା। ନିର୍ବାଚନ କ'ଣ ଏହି ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀର ଲୋକେ ଜାଣିବା ମୁସ୍କିଲ ଥିଲା। ଇଚ୍ଛା ଥିଲେ ବି ମତ ସାବ୍ୟସ୍ତ ପାଇଁ ଭୟ କରୁଥିଲେ ଭୋଟର। ଏବେ କିନ୍ତୁ ସମୟ ବଦଳି ଯାଇଛି।
निर्वाचन लड़ा तीन प्रमुख दल बीजेडी बीजेपी एवं कांग्रेस तैयार। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक यहाँ स्वाभिमान अंचल भाव नामकरण कर विकास कोटि कोटि टंका योजना प्रस्तुत कर विकास प्रसंग को नहीं बीजेडी तार वोट बैंक प्रस्तुत करुछि। आज विच्छिन्न अंचल को स्वाभिमान अंचल कर दे मान्यवर मुख्यमंत्री जेहेतु ये चित्रकुंडा निर्वाचन मंडल जो स्वाभिमान अंचल जो तैयारी कर मान्यवर मुख्य गुरुप्रिया सेतु देकी पूर्वर जो आम जो नौकर जनजीवन जो जो प्रकार हानि करूला लोक शहश लोक मरते सब व्यवस्था तो जो जाने जा आओ केत वर्ष तो मानवर मुख्यमंत्री जदि ये 20-22 वर्ष भितर जो मुख्यमंत्री न था जे चित्रगुंडा डैम भितर खाली अस्थि कंकाल मनुष्य अस्थि कंकाल भर्ती जाइ था माओवादी आम लोक मान सुविधा असुविधापी तेणु चिंता कर जो गुरुप्रिया सेतु मानवर मुख्यमंत्री जड़ित कले जहाँकि विच्छिन्नांचल को स्वाभिमान कले अणुकोणु विकास जा पहुँची जाइए जे स्वाभिमान अंचल जंत्री टू आरंभ कर धूलीपुर टू आरंभ कर पापुल टू आरंभ कर प्रत्येक तुलसी पहाड़टा को एंटायर 370 किलोमीटर व्यासत भाव में विकास जहाँ चित्रकोंडा को 2024 निर्वाचन पूर्व बदली जा चित्रकोंडार चित्र एथर बाप पुओ एवं झियारी टिकेट दौड़े अच्छा लक्ष्मीप्रिया एवं हाथ छाड़ी बीजेडी रे दादा पूर्णचंद्र बाकांक सह से मध्य टिकेट आशायी सेपटे विधायकों पुओ तथा माथिली ब्लॉक अध्यक्ष महेश चंद्र बाकांक पाई मध्य लोक समर्थन रही तेणु बीजेडी टिकेट पाइबार चर्चा जोर धरी पूर्वतन विधायक डमरू सीसा मध्य टिकेट दौड़े अच्छा बीजेडी किंतु बारंबार प्रार्थी बदलाई आसन अख्तियार नुआ मुह दे थाए तेणु एथर किए हेबो बीजेडी मुह ताहा आगो कु जणा पड़िबो। आमे 2024 प्रस्तुत रही दीटा मलकानगिरी जिले में दीटा चित्रकोंडा मलकानगिरी कन्स्टिट्युएंसी आम निश्चिंत भाव संपूर्ण बहुत भोटर व्यवधान में विजय लाभ करू 2024 विधानसभा प्रकृत मत जदि आप पचारि पारती जी आपण 2024 कौन विषय कहे मुझे कह चाहे मानवर मुख्यमंत्री हाईकमांड जहाँ निर्देश देवे अंगे अंगे आम पालन करूँ मत जदि मानवर मुख्यमंत्री दायित्व जो दायित्व दिखते हुए तो झाड़ू धरिक कम करने झाड़ूदार जो करने पुष्टि करते मानवर मुख्यमंत्री मुझे हसी हसी मानवर मुख्यमंत्री आदेश पालन करी विगत दिन में आम को जनसाधारण विपुल आशीर्वाद रही आम विधायक होती मानवर मुख्यमंत्री आशीर्वाद से विभिन्न प्रकार योजना आनी अंचल विकास कार्य करूँ एवं विभिन्न अंचल को जा समस्त जनसाधारण सहित जोजोग करें लोकों सहित सुसंपर्क स्थापन करचित भाव में बहु परिमाण आशा अच्छे मान्यवर मुख्यमंत्री आशीर्वाद अच्छी तेणु आशा तो निश्चित रशेषकर जनसाधारण पर बंधुवर्ग जो मैंने आशीर्वाद कर पुनः आशीर्वाद देवे आशा रख चित्रकोंडा कांग्रेस पारंपरिक वोट बैंक रही तेणु 2024 बीजेडी कांग्रेस मध्यरे कड़ा मुकाबला देखा मिलिबो। कांग्रेस रो अवसरप्राप्त पुलिस इंस्पेक्टर शरत बुरुदा आशायी प्रार्थी अछंती। जिला परिषद सदस्य मंगू खिल एवं सरपंच भीमा बारसे मध्य टिकेट दौड़े अछंती। अनेपटे गत निर्वाचन आशायी थिबा युव नेता राजू कोपे कांग्रेस टिकेट पई प्रबल दाबीदार रहिछंती। विगत दिन रो जते दिन आशायी अछि मु प्रति मुहूर्त रे दिन राति मु कर दिछि लोक मांगर पकर पहुंचबा को से दुर्गम अंचल हो शिक्षा संबंधी हो स्वास्थ्य संबंधी हो साधारण समस्या जहाँ भी समस्या है लोक मैं आम अच्छा मुझे लोक मान डीटीएच सिस्टम डायरेक्ट टू होम मो से प्रिंसिपल रे मु काम करुच्ची लोक मैंने भी तक आशीर्वाद मो ऊपर अच्छी लोक मैंने बहुत आशावादी अच्छा निश्चित भाव में मुझे सुफल होगी। लक्ष्मीप्रिया नायक थे कांग्रेस प्रदीप माझी सपोर्ट से पढ़ईपर दल बहुत आगे संगठन तांगो जीवा परे मध्य बहुत आगे मो वर्तमान जिला परिषद सभ्य अच्छी आने आशायी अच्छे दीर्घ 15 वर्ष है मु माने वार्ड मेम्बर टू धरी सरपंच जिला परिषद सभ्य जीतिकारी जदि आम लोकंर काम कर लोक आमको बाचि न था कि लोक बारंबार जिताई न था निश्चित भाव में आम लोकर सहित जड़ित हो लोकर समस्त समस्या आम ठिया हो समस्या समाधान कर बहु लोकर मोर उपर विश्वास अच्छी चित्रकोंडा निर्वाचन मंडल
मुमएलए प्रार्थी आशायी प्रार्थी अच्छी आगामी दिन में मत जदि दल तरफ टिकेट दि जाए निश्चित रूप से लड़बि चित्रकोंडा निर्वाचन मंडल में एम एल ए प्रार्थी भाव आ पूर्वर मु दीर्घ 30 वर्ष धरिकी दलर विभिन्न कार्यक्रम कांग्रेस कर्मी एवं निर्वाचन मंडली तथा जिलार समस्त जनसाधारण सोशल वर्क कर दी थर आम निर्वाचन हारिचु सत किंतु आमर हार मार्जिन बहुत कम रही किंतु चित्रकोंडाटा फाइनल हो पार ना जेहेतु आमर बहुत आशायी प्रार्थी अच्छा जेहेतु ये कांग्रेस गोड़ आ गोड़े आपड़ जानते बहुत कांग्रेस कर्मी अच्छा आ समस्त मध्य बहुत आशायी प्रार्थी अच्छा तेणुक फाइनालाइज हो पारे आहब बहुत शीघ्र हम सी कांग्रेस लोक बहुत अच्छा कांग्रेस लोक मैंने जो जेकोसी कैंडिडेट छाला कांग्रेस लोक मैंने भोट दिखता एवं लक्ष्मीप्रिया नायक आसिले सी ठिया हेले से भोट पाइले आउ जी कांग्रेस आसो ठिया हे से भोट पाइब सेमती आम दल रही किसी कंदल ना से ना ना सेम कि हबार ना दल कंदल को आम निश्चित भाव भितर गोटे कथबार्ता हबु बीजेपी मध्य गत थर तृतीय स्थान में थी बेले एथर जितने पारो पर्यंत चेष्टा कर बीजेपी पदु माझी 2019 प्रार्थी थिबा बेले एथर जलंधर नायक प्रार्थी होबा नै जोरदार चर्चा चली कुसो माझी मध्य टिकेट दौड़े आशायी अछंती आगामी दिन रे माने गत निर्वाचन होता विगत निर्वाचन से निर्वाचन रे भारतीय जनता पार्टी तृतीय स्थान थिला किंतु आज वर्तमान देखु निश्चित पूरा सुदृढ़ भाव रही लोक समर्थन मिलू आम घर को घर जाइक डोर टू डोर जो कंपेनिंग करुचु अनेक स्थान समावेश करुचु लोक आड़ जो प्रकार मानने मतामत दौरान लोक मानने भारतीय जनता पार्टी को समर्थन करसा अच्छी आगामी 2024 मसीहा निश्चित भाव जनसमर्थन मिल भी आशावादी अच्छी आगामी दिन में निश्चित भाव दल मत जदि टिकेट दिए तो निश्चित भाव मु प्रार्थी होगी एवं से भरोसा अच्छी संगठन करुच्ची संगठन दायित्व देखते आमर जल भाई जी कि दीर्घ वर्ष धरी संगठन रे लिप्त अच्छा आउ सब गाँ गहली बुढ़ा बुढ़ी जीक एरिया अच्छी सबुआ बुलूं सी आम चित्रकोंडा निर्वाचन गोटे मुख्य संगठन कहले अत्युक्ति हेबना मु 2017 पास्ट जिला परिषद भाव निर्वाचित होती मत लोक जो भरोसा दे मत वोट देते मु 5 वर्ष रे बहुत किछ ट्रायल करली आ अंचल को मु किछटा आगु को नै आस वर्तमान मु लोकंकर सेवा पई 2017 रु पूर्व रु जड़ित अछि एबे पर्यंत मु लोकंकर सेवा रे अछि आगामी दिन रे मध्ये मु 2024 पई एमएलए पई आशाई पार्टी अछि जदि मो दल दलर संगठनक जो ऊपर लेवल जो अछंती से मन जदि बाबी की सिंती की जदि जाकु भी गोटे भल लोक टिकेट देवे मोर आशा मुझे आशाई भितर मुझे भी जड़े आशाई अच्छी जिते बड़े कुश भाई जिला परिषद मेम्बर रे स्टैंड करी जीति जाते ग्राउंड जीरो लोकंर सेवा एवं सरकार प्रशासन पाखे जोटा कि लोकंर साधारण लोकंर समस्या उपस्थापना करवा आम जाचु आगामी दिन को दल हिसाब से टिकेट दिया जीव इले निश्चय से लोकंकर सेवा करिवे बोली मोर आशा अछि 2018 रे गुरुप्रिया सेतुर उद्घाटन परठारु स्वाभिमान अंचल रे विकास कार्य त्वरान्वित होइछि बदलिछि चित्रकुंडार चित्र रास्ता घाट निर्माण सह बढ़िछि गमनागमन सुविधा स्वाभिमान अंचल रे मेगा पानीय जल जोगाण प्रकल्प काम चालिछि टेली जोगाजोग पई लागिछि टावर बडपडा रे गोटिए हॉस्पिटल होइछि माओवादीर मुकाबला पई 6 बीएसएफ कैंप सह पापरमेटला ओ जोड़ा आंबरे 2 थाना करा जाइछि 5 अधीन रे रूपांतर होइछि अनेक स्कूल दिने जेउ घरे माओवादी षडयंत्र रा प्लान प्रस्तुत करूथिले सेठारे एबे पिला कंप्यूटर शिक्षा करूछन्ति चित्रकोंडा निर्वाचन मंडल रे टिकट बंटा को नै उभय शासक आ विरोधी दल नेता माने आशा आकांक्षा रहिछन्ति एठी पुणा मुह रिपीट हबो ना नुआ मुह एंट्री मारिबो ता समस्त संदेह घर रहिछन्ति तबे क्यों नेता को टिकट मिल किए बाजी मत कर समय कह चित्रकोंडार प्रसाद नायक कलिंग टीवी।